ऑनेस्टली शेजवान इज वन ऑफ माई फेवरेट फ्लेवर्स एंड ये बहुत बड़ा स्कैम है क्योंकि मोस्टली शेजवान पेपर्स यूज ही नहीं किए जाते, कश्मीरी चिली से काम चला लिया जाता है। तो हम भी वही करेंगे, सबसे पहले उन्हें बॉईल करके ब्लेंड कर लेंगे एंड एक बेसिक सा सॉस बनाएंगे जो सुपर ईजी है। बट गार्लिक का ध्यान रखना, वो अंडर कुक रह गया तो स्मेल देगा एंड ओवर कुक हो गया तो बिटर टेस्ट दे सकता है। इसलिए जैसे ही ब्राउन होता है वैसे ही चिली ऐड कर दो एंड ऑलराइज होने का वेट करो। अगर आप प्रिजर्व करना चाहते हो थोड़ा सा विनेगर भी डाल देना। फिर तो वही हमारा रेगुलर वाला वोक का कार्यक्रम करेंगे जिसमें हम ऑयल डालेंगे, एरोमेटिक्स, थोड़ा सा शेजवान के ऊपर जो ऑयल आ गया था वो भी यूज कर सकते हो एंड फाइनली इन सबको ऐड करके टॉस करो। मेरे को एक क्वेरी आ रही थी कि सोया सॉस थोड़ा ज्यादा हो गया है। देखो हमें उमामी चाहिए एंड अगर एमएसजी यूज नहीं कर रहे तो कहीं से तो देना पड़ेगा ना, इसलिए मैं सोया सॉस से दे देता हूँ एंड सोडियम कम करने के लिए सॉल्ट पे टोन डाउन कर लेता हूँ एंड फाइनली इट्स डन एंड इट वाज सुपर टेस्टी।